ऐसा कौन सा पक्षी है जो साल में एक बार पानी पीता है? जानवर हो या मनुष्य, पानी सभी पीते हैं। लेकिन क्या आप जानती हैं कि दुनिया में एक ऐसा पक्षी भी है जो कभी भी पानी नहीं पीता है? जैकोबिन कोयल एक ऐसा पक्षी है जो पानी पीना पसंद नहीं करता है। ये केवल बरसात के मौसम में साल में एक बार ही पानी पीता है। इसे आम भाषा में पपीहा भी कहा जाता है। इसके अलावा इसे चातक भी कहा जाता है। अगर जानकारी पसंद आई हो तो चैनल सब्सक्राइब करें।